क्या आप 11 जनरेशन की मशीन ढूंढ रहे हो? बजट आपका 70,000 तो क्या 68,000 से भी कम है। आपको चाहिए भी डेल का लैपटॉप, इसी तरह का सिल्वर होना चाहिए, बॉर्डरलेस डिस्प्ले, टाइप सी चार्जिंग के साथ चाहिए, बैकलिट कीबोर्ड, HDMI पोर्ट, USB पोर्ट, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी और इसका लुक भी आप चेक कर सकते हैं, कंडीशन भी चेक कर सकते हैं। अगर इसको आप परचेज करना चाहते हैं तो हारून ट्रेडर्स पे आपको आना होगा। बात कर लेते हैं इसके मॉडल की। इसका मॉडल है डेल लैटिट्यूड 5420, कोर i5 11 जनरेशन, 8GB रैम DDR4, 256GB NVMe SSD। अगर आप इसे परचेज करने की ख्वाहिश रखते हैं तो हमारे नंबर पर राब्ता कर सकते हैं या हमारे आउटलेट में विजिट कर सकते हैं। हारून ट्रेडर्स नाम नहीं, भरोसा है।